घर का ड्रेनेज सिस्टम प्रॉपर्ली वर्क करे, इसके लिए घर का प्लिंथ लेवल ग्राउंड लेवल से 3 फीट हाइट पर देते हैं। अगर घर मेन रोड पर रोड लेवल से 3 फीट नीचे है, इस कंडीशन में घर का प्लिंथ लेवल ग्राउंड लेवल से 6 फीट हाइट पर देते हैं। और जब हम सॉइल फिलिंग 3 फीट से ज्यादा की हाइट तक देते हैं तो आउटर वॉल पर सॉइल का प्रेशर इंक्रीज होने लगता है, क्योंकि सॉइल या वाटर दोनों में हाइट बढ़ने पर साइड वॉल पर प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। इसलिए 6 फीट की हाइट तक सॉइल फिलिंग करना सेफ नहीं है। अगर आप कंक्रीट की वॉल नहीं देते हैं, आप चाहे तो सॉइल फिलिंग न करके उस जगह पर बेसमेंट बना सकते हैं। इससे आपकी आउटर वॉल पर प्रेशर भी कम आएगा और आप